हे गाइस, वेलकम टू माय शॉर्ट वीडियो। तो गाइस, आज आप सभी से मैं शेयर करने वाला हूँ एक रिव्यू। एक्चुअल में मैंने मंगाया कुर्ता जो मेरे को काफ़ी टाइम से ढूंढ रहा था कि मतलब छोटे मोटे फंक्शंस या नॉर्मल वेयरिंग के लिए मिल जाए मेरे को कुर्ता कम रेट में ही। तो मेरे को काफ़ी ढूंढने के बाद वेबसाइट मिली आर्य भाई। यहाँ पे एक्चुअल में काफ़ी डिज़ाइंस, काफ़ी वैरायटी थी कुर्ते की। तो मेरे को नॉर्मल वेयरिंग के लिए नॉर्मल रेट में काफ़ी अच्छा कुर्ता मिला। तो आप देख सकते हो कितनी अच्छी लुक है। मैंने एक्चुअल में इसका एम साइज़ मंगाया है और ये इसकी फैब्रिक क्वालिटी वगैरह बहुत ही बढ़िया। फिटिंग आप देख ही सकते हो कितनी बढ़िया आई है। बाकी प्राइसिंग की बात करूँ तो 380 का पड़ा है मेरे को आफ्टर कूपन, और कूपन के लिए आप डिस्क्रिप्शन में देख सकते हो और वेबसाइट का लिंक भी।